શ્રી વલ્લવાધીશ કી જય શ્રી હરિરાય મહાપ્રભુજી કી જય શ્રી હરિરાયજીએ માર્ગનો સગળો નીચોડ જેમાં પધરાવ્યો છે તે ગ્રંથ છે વલ્લભ સાખી તેમાંના એકત્રીસમી સાખી છે રંચક દોષન દેખીએ વેગુન પ્રેમ અમો પ્રેમ સુહાગી જોર ખોલ આવા ભગવિયો જો શિવલ વિઠલની કૃપાથી મળી જાય તો તેનામાં રંચક દોષ નહીં જોતા પ્રેમ ગુણ છે અને અમોલ છે અને આવા પ્રેમ સુહાગીથી કોઈ અંતર નહીં રાખતા તેના હૃદયના ભાવ તમે જાણજો અને તેના અનુસંધાનમાં આપણે વાર્તાશી નંબર બાવન શ્રી ગુસાઈજી કો સેવક એક શેઠ રાજનગર કો નિત્યલીલાના પયો નિધિ છે એક સમય દસ હજાર કો સાથ રાજનગર આવ્યો श्री गोकुल जाता तो सेठ ने रुपया दस हजार श्री गोसाई जी की भेंट पठाई खर्ची दिए नित्य वैष्णव को मां प्रसाद लिवाओ तो सब वैष्णव सेठ की बड़ाई श्री गोसाई जी के आगे बहुत करी श्री गोसाई जी चाचा जी और नागजी बाई की और मुस्काई के कृपा कटाक्ष करी देखे चाचा जी ने पूछी को कारण कहा श्री गोसाई जी कहे द्रव्य को तुच्छ जानी मनोरथ करत है तीन को संकोच दयनीयता होते है ताकरी प्रभु बेगी प्रसन्न होते हैं और सबको जतावे और मनोरथ करे या में भगवत संतुष्टि नाही उन दस हजार वैष्णो में चार वैष्णो बहुत समझत थे क्यों बता भी रहा है कि दस हजार में केवल चार अने ते बहुत समझता था यानी विनती करी आप उनकी बड़ाई सुनी के प्रसन्न नहीं होता को कारण कहा श्रीख जी कहे वैष्णो धर्म बहुत कठिन है सूक्ष्म है काउते जानियो जात नाही जब संग करी जीनी दृष्टि से उनके हृदय को भाव देखिए तब जानियो जाए चारों वैष्णव कहे महाराज ऐसे वैष्णव आप कृपा करी बताओ तो चार रात्रि इनको संग करिए તબ શ્રી ગુસાઇજી ચારો વૈષ્ણવ એકસો ઉડતાલીસ માં એમનું વિવરણ છે આગ્રે મેં જાય સંતદાસજી સો પૂછી લીજો તિનકો સંગ કર્યો ચારો વૈષ્ણવ શ્રી ગોસાઇજી કો દંડવત કરી તત્કાલ આગ્રે ચલે સંતદાસજી કે ઘર આવે संतदास जी वह स्त्री पुरुष स्त्री पुरुष के घर उनको पहुंचाए आए वे चारों वैष्णव घर भीतर गए तो इन वैष्णवन जाए भगवत स्मरण कियो, पुरुष ने इनसे पूछी वैष्णव तुम कहाँ ते आए हो इन्होंने कही हमको श्री जी तुम्हारे पास पठाए है श्री गोकुल आए हैं। श्री गुसाई जी को श्री गोकुल को नाम सुना थी पुरुष को मन विवल बह गयो तत्काल अप्रस्ते दौरी चारो वैष्णव को परम प्रीति सो मिलियो तब उन कही आरती के दर्शन करी हम यमुना जी नहीं आवेंगे वह ब्राह्मण नाई के फेरी मंदिर में गयो स्त्री सो कही चार वैष्णो को श्री गुसाई जी गोकुल पठाए हम पर बड़ी दया करी शिकसाई जी हमको समारत है आप परम दयाल है हम सारी के निसाधन जीव को समारत है श्री ने कही गी थोरो है मैं राजभोग धरत हूँ तहाँ ताई लाओगे वह कटोरी ले माथे पाक धरी बाजार में गयो परम हरक सो चलो और वैष्णव अपने घर आई ता आनंद में नाइवे की पाक की सुधी न रही रसोई करी के भीतर जाए जहाँ स्त्र राजभोग धरत पुरुष भोग मानसी सेवा को भाव स्त्री पुरुष विचारत थे ता करी के स्त्री कोहू कछ सुधी न भय श्री जी के घर वृषभक्त के घर तथा वृषभान जी के घर की सेवा को भाव विचारण लागे शीतकाल में श्री ठाकुर जी नंदालय में भोजन करत है ब्रजभक्त के घर कबहु भोजन करत है काल में श्यामुना पुलिन सगन बन श्याम ढाक आदि ढोर श्री ठाकुर जी गाय चरावत है प्रभु हास्य सखान सखानसन करत है ता समय आपको क्षुधा लागी है वृक्ष पे चढ़ी घर की छहारिन को देखत है चखारी पेड़ों भूली जाते हैं प्रभु बेनू बजावत है अनेक भक्तन के घर की छाक आवत है श्री ठाकुर जी सखा को झूठनी देते है अनेक खेल होते है और वर्षा ऋतु में प्रिया प्रीतम बन में पधारे है बन की शोभा निरखे है मेहा आवत है श्री स्वामी जी भींजत है श्री ठाकुर जी अपनी कामर की खोई करिता में उनको ढापत है तहाँ अनेक प्रकार के जति रत्न जटित कुंज है में प्रिया प्रीतम विराज है ठाकुर जी प्रिया जी को मनुहार करी लिवावत है स्वामी जी कहते हैं पहले आप आरोग्य योभा ललिता दी सखी जन देखत है पाचे ललिता ललिताजी दोनों उनको अरोगावत है चारो वैष्णव ने देखो जो बजाते वैष्णव घी लायो पाग सहित सगरी अप्रस श्री जी हमको पठाए है स्नेह तो आछो है पर आचार क्रिया कछु नहीं किया महाप्रसाद प्रसाद न लियो जाए एक एक सब खड़िया लेके गांव के द्वार पर चली के बैठो और तीन जन आरती के दर्शन करी श्री जी के नाइवे मिस पाछे ते चलेंगे ऐसो माने निर्धार कियो इनको कपट देखी श्री ठाकुर जी इनको दर्शन न दिए पाछे वैष्णव को आई मिले और कही ठाकुर जी तो है ना ही सामग्री जारी सिंहासन पिछवाई सब है ऊपर वैष्णव से बहुत स्नेह जनावत है तो कोई वैष्णव ने श्री गुसाई जी के आगे बड़ाई करी है श्री गुसाई जी तो बालक परम बोरे है जाने है वैष्णव आछू है गौ घाट आई चारो जन रहे यहाँ पुरुष ढूंढूंढ डुन, को यमुना जी के घाट पे गयो और दो विचार करन लागे कृपा करी हम हमारे पास आए हते हम में केवल दोष भरी है और महाप्रसाद न लेवे को संकल्प कियो महाप्रसाद राजभोग सेनभोग को गाय को खवाई दियो श्री मदन मोहन जी कहे वैष्णो तुम दुख काहे को करत हो બે ચારો વૈષ્ણવ તો શ્રી ગોકુલ ગયે તુમ બાજાર ઘી લાએ પરમ આનંદ મે તુમ્હારો દોષ દેખે તુમ કે કરો એનન કહી શ્રી આચાર્યજી મહાપ્રભુજી મર્યાદા કો હમને ઉલ્લંઘન કી સગરી અપરસ છુઈ ગઈ પાછે સગરી અપરસ નહી કાઢી મંગલા તે રાજભોગ પહોંચી મા પ્રસાદ ગાયકો ખવાય દોન ભૂખે બેઠે રહે यहाँ चारों वैष्णव आये श्री गुसाई जी को दंडवत करे श्री गुसाई जी अप्रसन्न हुई पीठ दे बैठे उन्होंने कई राज हमारो अपराध कहा है श्री गुसाई जी कहे हम उनकी क्रिया देखवे को ही पठाए उनके हृदय को भाव जानते उल्टो वैष्णव को अपराध कियो श्री ठाकुर जी ने हूँ तुमको दर्शन ही दियो वह महा खेद करत है मेरे हृदय में दुख होते वे फेरी चले उनके घर आए वह वैष्णव दौरी के पायन पर वैष्णव हम तुम्हारो महा अपराध किए उन कही हम सो अपराध पर वैष्णव ने कही प्रभु जी सब आछी करेंगे पाचे स्त्री ने हु बहुत दयनीयता करी दर्शन करवाए श्री ठाकुर जी क्रोध सहित दर्शन दिए पाछे स्त्री पुरुष ने सखड़ी अनसखड़ी की पात्री धरी दो जने मां प्रसाद ले भगवत चर्चा करन बैठे उत्थापन के समय उठे पाछे सैन लोग पहुंची इनको मां प्रसाद लिवाए वे एक बेर ही लेते फिर भगवत वार्ता करन बैठे मंगला समय उठे या प्रकार पंद्रह दिन बीते चारों वैष्णव के रोम रोम में भगवत रस भरी गए श्री ढाको जी कृपा दृष्टि सो अवलोकन करे और पाछे जावे की आज्ञा मांगी स्त्री पुरुष श्री गुसाई जी की भेंट दी सवन को दंडवत भगवत स्मरण करवे की विनती करी चारों वैष्णव श्री गोकुल को चले ऐसे भगवद रस में चके जो गेल में चलियो न जाए बारह दिन में श्री गोकुल पहुँचे और श्री गुसाई जी दूर थे भगवत रस में मग्न आवत देखे कहे चाचा जी अब इनको वैष्णव को संग भयो चारों जन आई बिनती करे कृपानाथ अब जैसी आज्ञा करे तैसे ही वह वैष्णव हते श्री गुसाई जी कहे वे बहुत अच्छी बात सेवा करते है लौकिक आवेश एक दिन हो नहीं ચાચાજી કે સંગ તે ઊંકો અનન્યતા દ્રઢ ભય હૈ બહુ હિ સરા નાખીએ તો જો આવા પ્રેમ સુહાગી પ્રેમ ગુણના મળી જાય તો તેનો સંગ કરીએ તેમાં કોઈ દોષ ન જોઈએ અને તેના હૃદયના ભાવોને આપણા આપણા હૃદયમાં પધરાવીએ શિવાલ્લવાદી શકી જાય શિયાળીરાય મહાપ્રભુ જીકી જય